ये रेल गेट है बिजनी मार्केट का, बिजनी स्टेशन का सामने स्टेशन है, आगे फ्लाईओवर भी है। कर ले आती हूँ। तो होली है तो मार्केट बंद है, तो मैं इसका दुकान में फिर इधर बैठा बैठने के बाद मैं सोचा थोड़ा एक्चुअली में मेरा मोबाइल से ही रिकॉर्डिंग करता हूँ। मैं अभी नया नया स्टार्ट किया है। तो ये है आपका दिल्ली की तरफ जाने वाला, और इधर से मेन मार्केट तरफ आपको गुवाहाटी सामने रेल स्टेशन है। अभी हमारे यहाँ में इलेक्ट्रिक लाइन शुरू नहीं हुआ है, शुरू होगा। तो होली है, तो देखते हैं होली में क्या होता है। अभी तो घर जाएंगे, मैंने होली नहीं खेला है, आपको बिजली का पूरा व्यू दिखा देते हैं। सर मैंने नया नया स्टार्ट किया हूँ। दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरे चैनल का नाम है बिजनी जी सरकार। मैं आसाम चिरांग जिला बिजनी से बिलोंग करता हूँ। सामने आपको दिखाता हूँ थोड़ा व्यू। अभी चाय पीने जाएंगे, चाय दुकान का थोड़ा व्यू आपको दिखा देता हूँ, आप लोग थोड़ा देखते रहिएगा। और आप लोग मेरे चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिएगा। डायरी चाय का दुकान है, यहाँ में मैं चाय पीऊँगा। बगल में चलो जो सामने आपको मार्केट बंद है, पूरा बंद मार्केट में तो और क्या जाना है। अंदर चल के निकलता हूँ। অর্ডার করলা ফোন করে দাও। অর্ডার করলাম নাকি স্যার? হ্যাঁ পড়া हम किधर লাগছে না, আমি খালি চা খাবো। ও একটা চা দাও আর একটা বড় ধরো কে কে লাগছে বড় হলো তো ওই রকমের বাড়ি সামনে। হ্যাঁ আর বড় আছে কই গাছ তো किधर লাগছে খাই আনি। ये हमारा बिजनी रेल स्टेशन।
बरतला कालीबाड़ी बोलते हैं हम लोग यहाँ। ये शिव मंदिर। हाँ पश्चिम की तरफ है, ये दिल्ली और सिलीगुड़ी कुचबिहार कलकत्ता जाने की तरफ, और इस तरफ से आप ये है गुवाहाटी की तरफ जाने वाला। ये ऐसे गुवाहाटी जा सकते हैं, गुवाहाटी से आप अपर असम में कोई भी जा सकते हैं। ये अपर असम का जाने वाला रोड है। ये गुवाहाटी से अलग अलग रोड होता है, नौगांव जाता है, दीमापुर जाता है, फिर आपका ये कहते हैं डिब्रूगढ़ जाता है, और अपर असम के लिए रोड है। और इस तरफ से ये है पश्चिम की तरफ। यहाँ में हम लोग यहाँ में लोकल 4 ट्रेन चलता है, और एक एक्सप्रेस है जो ब्रह्मपुत्र है वो रुकता है, बाकी दूसरी तरफ से आता है। ये हो गया हमारा स्टेशन, घर में आपका टिकट भी मिल जाएगा। अभी तो ट्रेन इतना ज़्यादा नहीं चल रहा है, थोड़ा ट्रेन चलता है, 2-3 ट्रेन चलता है। अभी ब्रह्मपुत्र चल रहा है, और लोकल ट्रेन तो सुबह में जो जाता है वो चलता है, और बाकी वही गुवाहाटी से रिटर्न करता है। और जो ब्रह्मपुत्र है वो तो अभी दिल्ली से कामाख्या तक जाते हैं, कामाख्या से फिर आपको ट्रेन बदल कर डिब्रूगढ़ जाने के लिए मतलब पकड़ना पड़ता है। तो ये हमारा रेल स्टेशन, अंदर टिकट काउंटर है। अभी ट्रेन इतना नहीं है ना, इसलिए आदमी इतना भीड़ नहीं है। और हम लोगों के साथ दिक्कत क्या है कि इधर में एक्सप्रेस ट्रेन जो है ना ज़्यादा नहीं चलता है, लेकिन टिकट बुकिंग हो जाता है रिजर्वेशन के लिए। हम लोगों को ज़्यादा नीबुआ हो जाना पड़ता है टिकट मतलब दूसरा ट्रेन पकड़ने के लिए। नीबुआ से हर तरफ का हर किस्म का ट्रेन मिल जाता है बाहर जाने के लिए, लेकिन यहाँ में सिर्फ ब्रह्मपुत्र मिलता है। ब्रह्मपुत्र के अलावा दूसरा और कोई ट्रेन मतलब एक्सप्रेस ट्रेन नहीं रुकता है। लोकल 2 ट्रेन है वही रुकता है। उधर में हमारा स्टेशन मास्टर बैठता है, और इस तरफ से जो आरपीएफ का है उधर, आरपीएफ का उधर एक थोड़ा कैंटीन है। और ये हमारा है टाइम टेबल का बोर्ड। ये
टाइम टेबल ऑफ बिजनी स्टेशन का। और इस तरह फिर हमारा टिकट काउंटर। अभी कोरोना के कारण इतना ट्रेन नहीं है। और बाकी पीछे में 2 दुकान है, अब ये खुला है, देख सकते हैं। उधर सुबह सुबह आप अगर आएंगे 5 बजे एक ट्रेन होता है जो हमारा न्यू बॉम्बे से गुवाहाटी तक जाता है। फिर 6 बजे एक आता है जो अलीपुर से आता है गुवाहाटी तक। नहीं, जो चाय का दुकान है बगल में, आप देख सकते हैं। ठीक है, स्टेशन के पीछे का रास्ता है, ये हमारा बिजनी बाज़ार से ये रोड आता है। चलिए आपको बाज़ार का रोड भी दिखा देते हैं। हाँ,